बच्चों, ये पिकॉक है। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर अपने पंखों से बारिश का अंदाज़ा लगा सकता है। बच्चों, ये हमिंग बर्ड है। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड ही कहते हैं। हमिंग बर्ड 1 सेकंड में कई बार पंख हिलाता है। बच्चों, ये बैट है। बैट को हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। चमगादड़ उल्टा लटक कर सोता है। बच्चों, ये फ्लेमिंगो है। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। राजहंस एक पैर पर खड़ा रह सकता है। बच्चों, ये टुकान है। टुकान को हिंदी में टुकान ही कहते हैं। टुकान अपना घोंसला पेड़ों के खोखले में बनाता है। बच्चों, ये कार्डिनल है। कार्डिनल को हिंदी में कार्डिनल ही कहते हैं। नर कार्डिनल की आवाज़ बहुत मीठी होती है। बच्चों, ये पफिन है। पफिन को हिंदी में पफिन ही कहते हैं। पफिन को समुद्र का तोता कहा जाता है क्योंकि उसकी चोंच रंगीन होती है। बच्चों, ये ईगल है। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। ईगल उड़ते समय बहुत शान से उड़ता है। बच्चों, ये पैरेट है। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता उड़ते समय तेज चिल्लाता है। बच्चों, ये सीगल है। सीगल को हिंदी में समुद्री गल कहते हैं। सीगल तेज आवाज से बोलता है। बच्चों, ये डक है। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख क्वैक क्वैक की आवाज निकालता है। बच्चों, ये आउल है। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू दिन में सोता और रात में जागता है। बच्चों, ये ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। शुतुरमुर्ग बहुत तेज दौड़ता है। बच्चों, ये पीजन है। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर संदेश ले जाने के काम में आते थे। बच्चों, ये क्रो है। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवे की याददाश्त बहुत तेज होती है। बच्चों, ये स्वान है। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस एक पवित्र पक्षी माना जाता है। बच्चों, ये स्पैरो है। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया झुंड में उड़ती है।